आऊदबल शैदी बिसमीम्स वरहल वबरक़ नादरी हम उम्मीद करती हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे नादरी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको पेशाब की बीमारी होती है कि उनको बार बार पेशाब आता है और ये बीमारी बाद बाज़ात बड़े लोगों के अंदर भी पाई जाती है कि बार बार पेशाब का आना एक तो ये शुगर की वजह से होता है बाद अवकात ये कोई बीमारी होती है ऐसी जिसकी वजह से बंदा परेशान हो जाता है बच्चे का बार बार पेशाब करना माँ के लिए परेशानी का लाइक होती है तो उसके लिए इलाज वगैरह भी करवाया है लेकिन कुछ खास फ़ायदा नहीं होता तो आप जो है कुरानी अमल करें कुरानी अमल तो खैर नहीं है ये कि अमल आप करें एक टोटका आप आजमाएं इस आजमाए इस टोटके के आज़माने से आपकी जो परेशानी है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और ये इलाज आपके घर के अंदर मौजूद है कि जब ख़वात आटा गूँधने बैठती हैं तो आटा गूँधने के बाद जो पानी आटे वाला बचता है यानी जिस बर्तन के अंदर पानी मौजूद होता है वहाँ पर हाथ डालती हैं आटे वाला फिर पानी लगाती हैं तो वो पानी आटे वाला बन जाता है तो उस पानी को फिर बाहर किसी नाली में गटर में या किसी जगह पर क्यारी में फूलों में उसको डाल देती हैं तो ये ऐसा ना किया करें एक तो बात यह है कि इस पानी के अंदर आटे के जरात होती हैं जो कि हमारा रिज्क होता है वो गटर के पानी में गया तो गुनाह होता है तो दूसरा एक बहुत बड़ी अल्लाह पाक की हमारे पास ये एक नेमत होती है जिसको हम जाया कर देते हैं और हमारे पास ये एक बहुत बड़ी एक दवाई है इलाज है वो है पेशाब की बीमारी का इलाज ये जो आटे वाला पानी बचता है इसको आपने कुछ देर के लिए एक साइड पर रख देना है जब आटे के जरात बिल्कुल नीचे बैठ जाएंगे तो पानी को आपने छानकर वो पानी आप उस बच्चे को पिलाएं तो ये ऐसा पानी है कि जैसे ही बच्चे को पानी आप ये पिलाएंगे तो उसी दिन ही आपको इसका रिजल्ट मिलेगा जो बच्चा हर पांच मिनट के बाद दस मिनट के बाद पेशाब कर रहा था तो तकरीबन दो से तीन घंटों के बाद आप देखेंगे कि वही बच्चा अब दस से पंद्रह मिनट बीस मिनट का वक्फा अब गैप कर रहा है तो ये पानी पेशाब की बीमारी का इलाज है अगर पेशाब नहीं आता और रुक रुक के आता है उसके लिए भी ये इलाज है और अगर पेशाब बहुत ज़्यादा आता है बार बार आता है बच्चा कपड़े ख़राब कर देता है बिस्तर ख़राब कर देता है रात को सोते हुए पता नहीं कितनी मरत पेशाब कर देता है वो बिस्तर के पर के वहाँ जाने का दिल भी नहीं करता इतनी स्मेल होती है तो उन सब बीमारियों का इलाज इस टोटके के अंदर है बस ये पानी आपने इस्तेमाल करना है इस पानी को बड़े भी पी सकते हैं और छोटे बच्चे भी ये पानी पी सकते हैं और लाजमी नहीं कि ये पानी सिर्फ जो है वो पेशाब की बीमारी के लिए बल्कि अंदरूनी जितनी भी बीमारियाँ हैं उन सब का इलाज भी इस पानी के अंदर मौजूद है ये आटा गूंढने वाला जो पानी होता है बहुत ये आबीहा हजार से कम नहीं है ये पानी तो कोशिश किया करें कि इस पानी को ज़ाय ना किया करें इस पानी को रख दिया करें छान कर फिर पी लिया करें इन शहु फ़ायदा होगा दुआ है कि ला पाकर हम सबको हर किस्म की बीमारी से महफूज़ फरमाई आमीन सम्म आमीन अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़